हेलो मिस्टर रविकांत जी। किसी ने आपको तहे दिल से कॉल किया है मिस्टर रविकांत जी। कृपया अपना फ़ोन उठाकर बात कर लीजिए। प्लीज़ पिक अप द फ़ोन मिस्टर रविकांत जी। प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। कोई आपसे अर्जेंट बात करना चाहता है मिस्टर रविकांत जी। कृपया करके अपना फ़ोन उठा लीजिए। प्लीज़ पिक अप द फ़ोन मिस्टर रविकांत जी। कोई आपको याद कर रहा है मिस्टर रविकांत जी। ज़रा मेरा बात को समझिए और अपना फ़ोन उठा लीजिए। किसी ने आपको तहे दिल से कॉल किया है मिस्टर रविकांत जी। प्लीज़ पिक अप द फ़ोन।